हेलो एवरीवन। आज हम बात करेंगे बेसिकली कि हार्ट साउंड्स के ऑस्कल्टेशन के बारे में और देखें कि स्टेथोस्कोप से हार्ट साउंड्स का ऑस्कल्टेशन कहाँ कहाँ होता है बेसिकली, और वो कौन कौन से लैंडमार्क्स हैं जहाँ पे S1 S2 हार्ट साउंड जो प्रोड्यूस होता है, एओर्टिक, पल्मोनरी, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, कौन कौन से साउंड्स होते हैं हार्ट्स में, आइए बात करते हैं। तो देखिए, हार्ट साउंड जब भी हम ऑस्कल्टेट करते हैं तो बेसिकली हमको वो लैंडमार्क्स पता होना चाहिए या वो एरिया पता होना चाहिए कहाँ पे हार्ट साउंड बेसिकली, कहाँ से आर्टरी निकलती है, कहाँ से एओर्टा निकलता है, और हार्ट का बेसिकली पोजिशनिंग पता होना चाहिए। तो हार्ट सिचुएटेड होता है लेफ्ट साइड ऑफ पेरिकार्डियल कैविटी में। ये एक 4 चैम्बर मस्कुलर ऑर्गन है। एट्रियम वेंट्रिकुलर राइट, एट्रियम राइट वेंट्रिकुलर, लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकुलर। तो ऐसा होता है। अब इसमें क्या होता है कि जब हार्ट साउंड्स को हम ऑस्कल्टेट करते हैं तो बेसिकली 4 तरह के हार्ट साउंड्स होते हैं। ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, ये बेसिकली वॉल्स में बता रहा हूँ। ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, एओर्टिक, पल्मोनरी, इन सब के क्लोजर की वजह से क्या होता है, हार्ट में साउंड प्रोड्यूस होता है। तो S1 साउंड जो प्रोड्यूस होता है वो AV वॉल्स के क्लोजर की वजह से, और सेमिनल वॉल्स के क्लोजर की वजह से S2 साउंड प्रोड्यूस होता है। तो आइए मेजर करके देखते हैं कैसे हार्ट साउंड्स का ऑस्कल्टेशन होता है बेसिकली। तो सबसे पहले क्या होगा कि हम मेजर करेंगे एओर्टिक वॉल्व की क्लोजर। एओर्टिक वॉल्व का क्लोजर कहाँ होता है बेसिकली, तो देखिए उसमें ये होता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हाँ, इसके स्टेथोस्कोप के नॉब को ऑन कर लेंगे। स्टेथोस्कोप के नॉब को ऑन करने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि साउंड आ रहा है कि नहीं। उसके बाद बेसिकली हम क्या करेंगे कि एओर्टिक एओर्टिक जो होता है वहाँ पे साउंड कहाँ फील करेंगे। सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस, ये हमारा क्लेविकल है, स्टर्नम से सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस, दो सेकेंड और थर्ड क्लेविकल के बीच, सबके सेकेंड और थर्ड रिब के बीच में बेसिकली यहाँ पे जस्ट राइट साइड ऑफ द स्टर्नम, सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस। बेसिकली इस जगह पे क्या होगा, एओर्टिक साउंड सुनाई देगा। उसका पल्मोनरी के लिए वही लेफ्ट साइड सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस। उसका ट्राइकस्पिड क्या होता है कि बेसिकली स्टर्नल बॉर्डर ज़ीफी स्टर्नम पे पाल्पेट किया जाता है पोजिशनिंग वहाँ पे। तो एट द लेवल ऑफ द फिफ्थ रिब आप ट्राइकस्पिड को सुन सकते हो। वहीं अगर हम उसकी बात करें, फाइनल जो साउंड होता है बाइकस्पिड, तो वो कहाँ होता है, मिड क्लेविकुलर लाइन, फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, मिड क्लेविकुलर लाइन पे हम उसको सुन सकते हैं। तो ये बेसिकली 4 तरह का साउंड होता है हार्ट में। अब 2 तरह के और साउंड होते हैं, S3 और S4। तो S3 बेसिकली रैपिड फिलिंग फेज में आता है, और S4 जो होता है एट्रियल मस्कुलेचर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से आता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।